जो स्ट्रक्चर आपको रॉक पे दिख रहा है, एक्चुअली ये जो स्ट्रक्चर्स आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, इसको हम लाइकन कहते हैं। लाइकन इज एक्चुअली द symbiotic association between the two partners, fungi and algae। तो जब इसमें रेस्पिरेशन होती है तो रेस्पिरेशन में एक गैस जो है निकलता है जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। फिर जब कार्बन डाइऑक्साइड जो मॉइस्चर वाटर के साथ जो है एडअप हो जाता है तो वो एक कार्बनिक एसिड बनता है। तो कार्बनिक एसिड जो है वो रॉक्स की वेदरिंग करता है। जो रॉक्स की वेदरिंग अपर लेयर को है वेदर करता है, डिकम्पोज करता है उस एसिड से जो इसकी वेदरिंग होती है। तो ये जो लाइकन्स है, लाइकन्स आर इम्पॉर्टेंट फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द सॉइल। और आपको मैं बताता चलूँ कि जो भी किस्म की सॉइल हो, जिस टाइप की भी सॉइल फॉर्मेशन होती है, वो सॉइल जो हर किस्म की सॉइल जो है रॉक से बनती है। और सॉइल बनने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट मदर मटेरियल हो रॉक्स होते हैं, और ये जो लाइकन्स है ये इम्पॉर्टेंट रोल करते हैं सॉइल फॉर्मेशन में। दिस वाज ऑल अबाउट।